ગુજરાતમાં છેલ્લા કેટલાક સમયથી છૂટો છવાયો વરસાદ જ જોવા મળી રહ્યો છે પરંતુ આગામી સાત દિવસ માટે હવામાન વિભાગે વધુ આગાહી કરી છે હવામાન વિભાગના જણાવ્યા અનુસાર રાજ્યમાં બધા જ જિલ્લામાં હળવાથી મધ્યમ વરસાદની આગાહી છે અને તારીખ ચાર પાંચ અને છ ઓગસ્ટ માટે માછીમારોને વોર્નિંગ આપવામાં આવી છે હવામાન વિભાગ મુજબ હાલ કોઈ સિસ્ટમ સક્રિય નહીં હોવાથી ભારે વરસાદની સંભાવના નથી જોવા મળી રહી શું આગાહી કરી છે હવામાન વિભાગે તે જાણો गुजरात स्टेट के सारे डिस्ट्रिक्ट कवर हैं जिसमें लाइट टू मॉडरेट रेन का पूर्वानुमान है और फिशरमैन वार्निंग की बात करेंगे तो डे थ्री डे फोर और डे फाइव के लिए फिशरमैन की वार्निंग है नॉर्थ गुजरात कोस्ट के लिए जिसमें विंड की स्पीड रहेगी थर्टी फाइव फोर्टी फाइव और जो वेस्ट विंड होगी वो फिफ्टी फाइव इन फिच के आसपास रहने का पूर्वानुमान है और अब तक एक जून से आज दो अगस्त तक जो रेनफॉल मानसून सीजन में रियलाइज हुआ है हम उसकी बात करेंगे तो गुजरात एज ए होल स्टेट इक्कीस परसेंट ज़्यादा रेनफॉल हुआ है और रीजन वाइज बात करेंगे तो गुजरात रीजन में जो रेनफॉल हुआ है वो तेईस परसेंट नॉर्मल के हिसाब से ज़्यादा रेनफॉल हुआ है एक जून से लेकर आज दो अगस्त तक और सौराष्ट्र और कच्छ की बात करेंगे तो, तो सौराष्ट्र और कच्छ में अठारह परसेंट रेनफॉल ज़्यादा हुआ है एक जून से लेकर आज दो अगस्त तक नॉर्मल के हिसाब से अहमदाबाद में लाइट टू तो मॉडल ट्रेन का पूर्वानुमान है और गांधीनगर में भी लाइट टू तो मॉडल ट्रेन का है। सर कोई सिस्टम है आने वाले दिनों में अभी मानसून ट्रैप है वो भटिंडा से पास हो रही है जिसके कारण ही आज आने वाले सात दिनों के लिए लाइट टू तो मॉडल ट्रेन का पूर्वानुमान है